कॉफी मेकर आया हुआ है जो कि स्टीम के साथ है। इसमें कैपेचिनो वगैरह और ब्लैक कॉफी भी इसके अंदर बन जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, होम अप्लायंसेज और उसमें खुशामदीद कहते हैं। डिलोंगी का हम लोगों के पास एक कॉफ़ी मेकर आया हुआ है जो कि स्टीम के साथ है। इसमें कैपेचिनो वगैरह और ब्लैक कॉफ़ी भी इसके अंदर बन जाएगी। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, 1000 वाट के अंदर है और नया डब्बा पैक है। बेसिकली ये लॉट में आया हुआ है। इसका EC145 इसका मॉडल है जो कि इस बॉक्स में यहाँ पे लिखा हुआ है EC145 220 वोल्ट के अंदर है। ठीक है, ये 1100 वाट है, वैसे 1000 वाट लेता है और ये इसका मॉडल है। तमाम इसकी चीजें आप देख सकते हैं। एक्चुअल प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं तो ये यहाँ पे ये प्रोडक्ट जो है आपके सामने, इसमें ये ऑफ का बटन है, ये स्टीम आ जाती है, ये ऑन हो जाता है और यहाँ से आप यानी कि दोनों चीजें जो हैं वो इसमें कर सकते हैं। इसमें अगर फर्दर बात करें तो इसको अगर हम ओपन कर लेते हैं, इसको अगर हम ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे हम इसमें कॉफी डाल सकते हैं। यहाँ पे हम इसमें कॉफी डाल सकते हैं और कॉफी डालने के बाद जो है वो ये इसमें दोबारा से लग जाएगा। और इसका ये स्टीम वाला भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका जी स्टीम वाला है, इसमें यहाँ से इसकी स्टीम निकल आती है। इसके साथ यहाँ पे हम स्टीम को इसको कंट्रोल कर सकते हैं ऊपर की तरफ। ठीक है, और ये यहाँ पे हमने पानी डालना है और अगर कॉफी ज्यादा कप्स के लिए बनानी है तो ये कप हम इसमें चेंज भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये प्रोडक्ट जो है होम अप्लायंसेज वेयर हाउस के पास अवेलेबल है अभी इस वक्त और ये आपको मिलने जा रहा है सिर्फ और सिर्फ 26,000 रुपए का। 0321848893 www.homeapplianceswarehouse.pk।